यहाँ ऑक्सीजन लगेगी सर, ऑक्सीजन का पॉइंट है, आपकी फ्लो मीटर से लेके यहाँ पाइप आ जाएगी। ठीक है, ये आपके मोड है सर, असिस्टेंट कंट्रोल, SIV और प्रेशर साइकिल। ठीक है, ये टाइटल वॉल्यूम है लीटर के अकॉर्डिंग, और ये लो अलार्म है, ये हाई अलार्म है, ये फ्रीक्वेंसी है, ये इंस्पिरेटरी टाइम है, ये ब्रीदिंग एफर्ट है। ठीक है, और ये आपकी टीप है।